कुछ लाइट फाइट ना मोबाइल में क्लैरिटी ऐसी क्यों आ रही है भाई? और वो सफेद बिल्डिंग है वो छत की वजह से यहाँ ये हम देख तो यहाँ टिक रही है नहीं और इनमें कितनी अच्छी दिख रही है बीच की सफेद है बिल्डिंग शीशा भी सारे पड़ रहा है। हाँ दे रहा रोसी सा अब देख कलर फर्क पड़ा है। आजा देख भाई बात ऐसी है मजाक की जगह पर पहली साइड क्यों हो रहा है हमको पता साइड क्यों हो रहा है चल कंट्रोल रहता है लग रहा है सबका तार लग रहा है सब लगा रही तो अपने देख है तो अपने दिखा जो बताइए मैं क्या दिक्कत है थोड़ा सी कंट्रोल